हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। और आज जो नुस्खा हम लेके आए हैं वो नुस्खा एक रामबाण नुस्खा है हमारे सर्दी और खांसी को सही करने के लिए। तो इस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपने सर्दी और खांसी से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। तो उसमें प्रयोग होने वाली आवश्यक सामग्री है नींबू, अदरक और शहद। तो दोस्तों सबसे पहले हम नींबू और अदरक का रस तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमने नींबू और अदरक का रस तैयार कर लिया है। दोस्तों जब आप नींबू का रस तैयार करें तो आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखनी है कि नींबू को अच्छे से निचोड़ लें। कारण कारण ये कि अगर हम नींबू को अच्छे से नहीं निचोड़ेंगे तो इसके औषधीय गुण इसमें नहीं आएंगे, और अगर इसके औषधीय गुण इसमें नहीं आते हैं तो ये नुस्खा अपनाना बेकार है। तो इसलिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप इस नींबू के रस को अच्छे से निचोड़ लें। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस नींबू के रस को 1 चम्मच इस कटोरे में दे देंगे। दोस्तों एक बात और बता दूं आपको, नींबू में विटामिन सी या एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है। तो ये विटामिन सी हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को सुदृढ़ करता है, मजबूत करता है, जिससे कि हमारा शरीर मजबूत होता है और हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। और इस प्रकार से हमारा शरीर रोग मुक्त और बीमारियों से लड़ने के लिए तैयार रहता है। दोस्तों दूसरा रस है हमारे अदरक का रस। इसे भी हम 1 चम्मच इसमें मिला लेंगे। तो दोस्तों जहां तक अदरक की बात है, अदरक के बारे में मैं आपको बता दूं, अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है जो कि बैक्टीरिया को मारने में हमारी मदद करता है। तो इस प्रकार से अगर हमारे गले में किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हमें सर्दी या जुकाम या खांसी हुआ है तो वो उसे सही करने में काफ़ी कारगर साबित होता है। दोस्तों अदरक को नेचुरल हीलर भी कहा जाता है और ये हमारे ऊपरी श्वास मार्ग के संक्रमण में आराम पहुंचाता है, जिसके कारण इसका सेवन करने से हमें सर्दी खांसी जुकाम में काफ़ी आराम मिलता है। तो दोस्तों हमारा तीसरा सामग्री जिसका हम प्रयोग करने वाले हैं वो है शहद। तो इसे भी हम 1 चम्मच ले लेंगे। तो दोस्तों अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों जहाँ तक शहद की बात है तो शहद के बारे में जैसा कि हम दोस्तों अब जैसे कि हमने इसमें शहद भी डाल दिया तो अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों जहाँ तक शहद की बात है, जैसा कि हम सभी जानते हैं, शहद एक प्राकृतिक और स्वास्थ्यवर्धक औषधि है जिसका प्रयोग हमारे शरीर और हमारी त्वचा की बीमारियों को दूर करने में किया जाता है। और इन कई सारी बीमारियों में से एक बीमारी कफ और अस्थमा भी है जिसमें कि इसका प्रयोग होता है। तो दोस्तों अब हमारा ये मिश्रण बनके तैयार हो चुका है। जहाँ तक इसका सेवन करने की बात है तो दोस्तों इसका सेवन आप सुबह और शाम खाली पेट कर सकते हैं। और दोस्तों ये एक बहुत ही घरेलू उपचार है और मेरा यकीन मानिए इससे गारंटीड आपकी खांसी एक दो दिन में चली तो जाएगी ही, इससे आपको मिनटों में आराम मिलेगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का नुस्खा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए हमारे वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करें और आपके विचार हमें ज़रूर बताएं हमारे कमेंट बॉक्स में। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।